ठोक दिया। अब तो इसका मालिक मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा। अबे ये सब सिक्योरिटी गार्ड ने तो मुझे घेर लिए। अब तो मैं पक्का नहीं बचूंगी। हे भगवान, अब आप ही कोई रास्ता निकालो। नमस्कार मैडम जी, आप क्यों घबरा रही हैं? आपको डरने की जरूरत नहीं है। आप हमारे बॉस की वाइफ है। मुझे देखना है तुम्हारे बास का चेहरा कि तुम लोग झूठ बोल रहे हो या सही। हेलो मेरे पतिदेव दीपू, अपना चेहरा इधर तो करो। नहीं निधि, मैं चेहरा नहीं दिखाऊंगा, तुम मुझे मारोगी। ये तो मेरा पति ही है। चलो बाहर निकालो, ज्यादा नाटक मत करो। और तुम एक ही दिन में इतना अमीर कैसे हो गए मेरे पतिदेव? अबे निधि, मेरी एक लॉटरी लगी है जिसमें मैं 500 करोड़ रुपए जीता और ये हीरे की अंगूठी, ये सब कार खरीद लिया। और तो मैं घर ही आ रहा था तुम्हारे पास, तो तुम यही रास्ते में मिल गई। तो अब हम आज से अमीर हो गए ना दीपू? हाँ निधि, अब हम अमीरों की जिंदगी जिएंगे। आज मैं कसम